दुनिया में एक ऐसा बाप भी है जो बच्चे पैदा करता है। बायोलॉजी के सारे रूल्स को पीछे छोड़ते हुए मेल सी हॉर्सेज एक्चुअली प्रेग्नेंट होते हैं। नेचर में अक्सर फीमेल्स बच्चे पैदा करती हैं क्योंकि उनके पास एग्स प्रोड्यूस करने की एनर्जी होती है, लेकिन सी हॉर्सेज के केस में फीमेल अपने एग्स मेल की एक स्पेशल ब्रूड पाउच में ट्रांसफर कर देती है। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों? इसका रीजन है एफिशिएंसी। जब मेल एग्स को अपनी बॉडी में प्रोटेक्ट करता है और उन्हें नरिश करता है, तब फीमेल फ्री होती है नए एग्स बनाने के लिए। इसका मतलब है कि ये स्पीशीज बहुत फास्ट स्पीड से मल्टीप्लाई कर सकती है। लगभग 1 महीने तक मेल इन बच्चों को अपने पेट में संभाल कर रखता है और जब वक्त आता है तो वो 100 से भी ज्यादा नन्हे सी हॉर्सेस को जन्म देता है। तो अगली बार जब आप प्रेगनेंसी के बारे में सोचें तो याद रखना कि नेचर ने रोल्स को स्वैप करने का भी एक अमेजिंग तरीका ढूंढ निकाला है।